हेलो दोस्तों, आप सभी का वाई के मेडिकल क्लासेज में स्वागत है। मैं आपका वाई के सर आपके साथ एक नई वीडियो के साथ शुरुआत करता हूं। आज अपना टॉपिक है कार्डियक साइकिल। अपन ने आज तक के लेक्चर्स के अंदर अपन ने हार्ट का इंट्रोडक्शन पढ़ा, हार्ट की लेयर्स पढ़ी, हार्ट के चैम्बर्स पढ़े, हार्ट के अंदर होने वाले ब्लड का फ्लो पढ़ा कि हार्ट के अंदर ब्लड कैसे आता है, होल बॉडी में ब्लड सप्लाई कैसे होती है, कैसे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑक्सीजनेटेड में चेंज होता है, कैसे ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपका डीऑक्सीजनेटेड में चेंज होता है और आपके ब्लड के अंदर सप्लाई होता है। आज नया टॉपिक लेके आए अपन कार्डियक साइकिल। देखो, कार्डियक साइकिल मैंने आपको बताया था कि आपके हार्ट के अंदर जितने भी इवेंट्स होते हैं वो कार्डियक मैनर के अंदर, साइक्लिक मैनर के अंदर होते हैं। मतलब अगर मैं हार्ट के ब्लड की भी बात करता हूं तो आपके राइट एट्रियम में सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा के थ्रू जो ब्लड आता था वो वापस आपके आर्टा से होता हुआ होल बॉडी में सप्लाई होता है और वापस आपका रिप्रेजेंट करता है, वापस आपके बॉडी के अंदर, वापस आपके हार्ट के अंदर रिप्लेस होता है, वापस आता है। मतलब ये सारी की सारी प्रोसेसेस आपकी कार्डियक मैनर के अंदर, साइक्लिक मैनर में चलती रहती है। इसलिए मैं कह सकता हूं कि कार्डियक साइकिल मतलब कार्डिया के अंदर, हार्ट के अंदर होने वाले जितने भी इवेंट्स हैं वो एक साइक्लिक मैनर के अंदर चलते हैं। मतलब यहां से अगर कोई चीज स्टार्ट हुई है तो वापस घूम फिर के वहीं पर आना स्टार्ट, वहां पर, ठीक है। अगर मैं कार्डियक साइकिल की बात करता हूं दोस्तों, तो कार्डियक साइकिल का मीन क्या होता है? ड्यूरिंग ईच हार्ट बीट या फिर कार्डियक साइकिल हार्ट कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स। इसका मीन क्या हुआ कि आपके प्रत्येक हार्ट बीट के साथ, मतलब एक सिंगल हार्ट बीट की बात कर रहा हूं, एक हार्ट बीट की बात कर लूंगा या फिर एक कार्डियक साइकिल की बात कर लूंगा। मतलब एक सिंगल कार्डियक साइकिल की बात करूं या फिर सिंगल हार्ट बीट की बात करूं, उस टाइम के अंदर आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी होता है, उसके अंदर आपका हार्ट रिलैक्स भी होता है। इसका मतलब अगर मैं आपके नॉमिनेशन की बात करता हूं तो याद रखना, आगे जब नेम आएंगे आपके तो सिस्टोल एक वर्ड आएगा, सिस्टोल, जिसका मीन होगा आपका कॉन्ट्रैक्शन, और एक वर्ड आएगा आपका डायस्टोल, जिसका मीन होगा भैया रिलैक्सेशन। याद रखना हमेशा, सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन और आपके डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्सेशन। मैं आपके कार्डियक साइकिल को ऐसे समझाऊंगा कि मान के चलिए मेरा एक हार्ट बीट की बात कर रहा हूं। मतलब अगर मेरा हार्ट एक मिनट के अंदर 72 टाइम धड़कता है, बीट करता है, तो मैं एक सिंगल हार्ट बीट, एक हार्ट बीट की बात कर रहा हूं, एक बार जो दिल धड़कता है उसकी बात कर रहा हूं। उसके अंदर आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी होता है, उसके अंदर आपका हार्ट रिलैक्स भी होता है। इसका मीन हुआ उसके अंदर आपके इवेंट्स होते हैं सिस्टोल के, उसके अंदर इवेंट्स होते हैं फिर डायस्टोल के। मतलब हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन अगर एक सिंगल बीट की बात करूं, उसे मैंने क्या नाम दिया? कार्डियक साइकिल। इसको ऐसे समझते हैं अपन, जैसे मान के चलिए अगर मैं बात करता हूं आपके हार्ट के अंदर होने वाले ब्लड के फ्लो को, तो देखिए मैंने बताया क्या था आपको, मैं एक फ्लो चार्ट बना लेता हूं आपके लिए। इसके अंदर मैंने क्या बताया था आपको? ऊपर वाला चैम्बर था आपका राइट एट्रियम, नीचे वाला था राइट वेंट्रिकल। अगर इधर की बात करता हूं तो लेफ्ट एट्रियम, इधर था आपका लेफ्ट वेंट्रिकल। देखिए मैं थोड़ा कोऑर्डिनेट करके चलता हूं आपके कार्डियक साइकिल को, आपके ब्लड के फ्लो को और आपके हार्ट की बीट को। उसी के साथ साथ आपके हार्ट के अंदर होने वाले साउंड की बात करूंगा, तो यहीं पे कोऑर्डिनेट करके चलते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए मैंने आपको बताया कि आपकी सुपीरियर बॉडी से सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वाली बॉडी से इंफीरियर वेना कावा के थ्रू आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, और वो आता कहां पर है? वो फ्लो होता है आपके राइट एट्रियम की तरफ। मतलब आपका राइट एट्रियम में जो ब्लड आया है वो कहां से आया? आपका सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा के थ्रू। अच्छा, इनके थ्रू आपके राइट एट्रियम में ब्लड आ चुका है। उसके बाद में क्या होगा? उसके बाद में एक वाल्व ओपन होगा, उस वाल्व के थ्रू कहां पर आएगा? राइट वेंट्रिकल के अंदर आपका ब्लड का फ्लो होता है, और ये जो ब्लड आया है वो कौन सा है भैया? वो है आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब बात यहां पर ये आई, मैंने क्या बोला कि भैया जब आपका सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा के थ्रू ब्लड राइट एट्रियम में आता है और उसके बाद में राइट वेंट्रिकल में जो ब्लड आता है, मतलब आपका फ्लो ऑफ द ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में एक वाल्व के थ्रू जाता है, तो मैंने ये बताना चाहूंगा कि ये जो ब्लड का फ्लो होगा, मतलब आपका राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल के अंदर जो ब्लड आएगा वो कंप्लीट ब्लड कभी भी नहीं आता है। वो ब्लड आएगा आपका कितना? लगभग 70% ऑफ द ब्लड आपका राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल के अंदर
अंदर फिलअप होता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपका राइट वेंट्रिकल में अभी तक 100% ब्लड का फ्लो नहीं हुआ है। अगर मैं लेफ्ट साइड की बात करता हूं तो इसके अंदर भी क्या था, इसके अंदर आपकी पल्मोनरी वेन के थ्रू, इसके अंदर आपकी पल्मोनरी वेन के थ्रू कहां से ब्लड आएगा, लंग्स से ब्लड आता है, और ये ब्लड होता है आपका ऑक्सीजनेटेड, शुद्ध रक्त होता है, जो कि लेफ्ट एट्रियम में आएगा भैया, और लेफ्ट एट्रियम में जो ब्लड आता है वो ऑक्सीजनेटेड शुद्ध रक्त होता है। मतलब आपका लेफ्ट साइड के अंदर शुद्ध रक्त का परिसंचरण होता है, प्रवाह होता है। अगर मैं राइट साइड की बात करता हूं तो राइट साइड की आपके हार्ट के अंदर हमेशा अशुद्ध रक्त का प्रवाह होता है। देखिए मैंने बात की कि आपकी पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम के अंदर जो ब्लड आया है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। अच्छा मैं ये बताना चाहूंगा कि यहाँ पर भी एक वाल्व के थ्रू, जिसको मैंने क्या नाम दिया, बाइकस्पिड वाल्व, उसके थ्रू आपका ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर भर जाता है। लेकिन मैं यहाँ पर भी वही बात कहूंगा कि यहाँ पर भी आपका 100% ब्लड ना भरते हुए ओनली 70% ब्लड ही भरता है। मतलब ये ब्लड इसलिए आया कि मान के चलिए किसी गुब्बारे के अंदर मैं पानी भरता हूं तो पानी तब तक बाहर नहीं निकलेगा जब तक उसके अंदर कोई वाल्व नहीं होगा, उसमें कोई रास्ता नहीं होगा। अगर पानी की क्वांटिटी ज्यादा हो गई, मतलब अगर प्रेशर ज्यादा हो गया, जैसे देख के चलिए राइट एट्रियम की बात कर लूं, लेफ्ट एट्रियम की बात कर लूं, यहां पर जब ब्लड पूरा फिल हो जाता है उसके बाद में आपके एट्रियम वाले लेवल के ऊपर, चैम्बर्स के ऊपर प्रेशर लगता है, दबाव आता है, दाब आता है। उसके बाद के अंदर प्रेशर की वजह से ये जो ब्लड आया वो किसकी वजह से आया है, वो याद रखना आपका 70% जो ब्लड आया है वो प्रेशर की वजह से आया। प्रेशर इंक्रीज होने की वजह से, प्रेशर अगर इंक्रीज हो रहा है तो आपका ब्लड 70% ब्लड राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम से नीचे वाले चैम्बर्स के अंदर आएगा। इसका मतलब ये हुआ अभी तक आपका 100% ब्लड आपके वेंट्रिकल्स में फिल नहीं हुआ है। तो मैंने बात ये की, मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में बताया कि आपका कंडक्शन सिस्टम आपके ब्लड के लिए, आपके हार्ट के लिए कैसे काम करता है। तो मैं यहीं पर आपके कंडक्शन सिस्टम को पढ़ाता हूं। मैंने आपको बताया कि कंडक्शन सिस्टम का मतलब क्या होता है, कि इनिशियली इंपल्स जनरेट कहां से होती है। तो मैंने बताया था आपका कि भैया आपका जो ऐसे नोड होता है, आपका जो ऐसे नोड होता है वो क्या होता है, फर्स्ट पेसमेकर ऑफ द हार्ट होता है। मतलब आपका नेचुरल पेसमेकर ऑफ द हार्ट आपका ऐसे नोड होता है। तो ये काम कैसे करेगा, मैंने बताया आपकी सुपीरियर वेना कावा की ओपनिंग और राइट एट्रियम के अंदर आपका ऐसे नोड पाया जाता है। मैंने बताया कि आपके सुपीरियर वेना कावा की ओपनिंग और आपके राइट एट्रियम के चैम्बर्स के अंदर आपका ऐसे नोड पाया जाता है, और ऐसे नोड को मैंने नाम दिया था कि फर्स्ट कंडक्शन ऑफ द हार्ट, फर्स्ट इंपल्स जनरेशन ऑफ द हार्ट, फर्स्ट आपका नेचुरल पेसमेकर ऑफ द हार्ट। पेसमेकर के लिए मैंने बताया था आपको कि भैया पेसमेकर उसे कहते हैं जो आपकी इंपल्स को इनिशिएट करता है, इंपल्स को जनरेट, कंडक्ट करवाने का काम करता है। तो यहां पर पेसमेकर का काम कौन करेगा, यहां पर पेसमेकर का काम करेगा आपका ऐसे नोड। इसका मतलब ये हुआ कि जब ऐसे नोड के अंदर इंपल्स जनरेट होगी तब क्या होगा, तब भैया आपका एट्रियम वाला चैम्बर कॉन्ट्रैक्ट करेगा। देखो अभी तक जो 70% ब्लड आया है वो कौन सा ब्लड आया है, वो ब्लड आया है प्रेशर की वजह से। लेकिन अब जब आपका कंडक्शन सिस्टम आपके ब्लड के फ्लो के ऊपर काम करेगा तो आपके दोनों एट्रियम क्या करेंगे, दोनों एट्रियम आपके कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, और कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद के अंदर वो 30% जो ब्लड बचा है वो भी आपके वेंट्रिकल्स के अंदर फिल हो जाएगा। इसका मतलब अभी जो ब्लड आया है वो कौन सा ब्लड हो गया, वो आपका 100% ब्लड आपके वेंट्रिकल्स के अंदर फिल अप हो चुका है। लेकिन ये ब्लड किसके थ्रू हुआ, ये ब्लड होता है आपके ऐसे नोड के थ्रू। मतलब ये ब्लड आपका हुआ आपके इंपल्स जनरेशन के थ्रू। इसका मतलब ये ब्लड आपके कॉन्ट्रैक्शन के कारण होता है, और इसे ही मैंने क्या नाम दिया। यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर आपके दोनों एट्रियम क्या करते हैं, यहां पर दोनों एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि आपके एट्रियम क्या कर रहे हैं, यहां पर कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। और कॉन्ट्रैक्ट को मैंने नाम क्या दिया था, कॉन्ट्रैक्ट को मैंने नाम दिया था आपका सिस्टोल। इसका मतलब आपका फर्स्ट इवेंट ऑफ द कार्डियक साइकिल यहीं पे कंप्लीट हुआ है कॉन्ट्रैक्शन के साथ, जिसे मैंने नाम दिया एट्रियल सिस्टोल। याद रखना आपका फर्स्ट इवेंट कहां कंप्लीट हुआ, कि जब आपका हार्ट के एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, सिस्टोल करेंगे, सिस्टोलिक डिवीजन के साथ काम करेंगे,
तब आपका 30% बचा हुआ ब्लड भी आपके वेंट्रिकल्स में फिल हो जाएगा। और यहां पर आपका जो इवेंट हुआ नंबर 1, उसे मैंने नाम दिया एट्रियल सिस्टोल, जो कि आपके कार्डियक साइकिल का पहला इवेंट होता है। क्योंकि मैंने बताया कि आपके सिंगल हार्ट बीट के अंदर होने वाले इवेंट्स, चाहे से वो कॉन्ट्रैक्शन हो, चाहे से वो रिलैक्सेशन हो, उन्हें मैंने क्या नाम दिया, कार्डियक साइकिल। तो कार्डियक साइकिल का फर्स्ट इवेंट हो गया आपका एट्रियम सिस्टोल। तो माय डियर फ्रेंड्स, इसके बाद में क्या होगा, आपका अब ब्लड वेंट्रिकल्स में फिलअप हो चुका है। इसका मतलब क्या हुआ, देखो यहीं से क्लियर कर देता हूं मैं बताना चाहूंगा कि अगर मैं किसी गेट को ओपन करता हूं तब कोई भी उसमें साउंड प्रोड्यूस नहीं होती है, लेकिन अगर उसी गेट को मैं बंद करता हूं तो कुछ आवाज आती है। इसका मतलब हमेशा याद रखना, आपके हार्ट के अंदर प्रोड्यूस होने वाले साउंड कभी भी किसी वाल्व के ओपन होने से नहीं आते हैं। वो हमेशा जब आपका वाल्व क्लोज होता है उसके क्लोजर के कारण आपके हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं। तो भैया सबसे पहली बात, जब आपका लेफ्ट एट्रियम से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, जब आपका ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में जाएगा तो आपके ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, जिसे मैंने नाम दिया एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, अगर ये वाल्व आपके बंद हो जाएंगे, कब होंगे, जब आपका ब्लड पूरी तरीके से वेंट्रिकल्स में फिल हो जाएगा। उसके बाद के अंदर आपके एट्रियम वाले चैम्बर्स खाली हो जाएंगे, ऊपर से ब्लड आएगा, मतलब अभी आपके वेंट्रिकल्स के चैम्बर फुली फिल हो चुके हैं। तब आपका वाल्व ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर बिल्कुल बंद हो जाएगा एकदम से। तो ये जो बंद होगा मतलब क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, मतलब एवी वाल्व के क्लोज होने से आपका फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस कब होगा, क्लोजर ऑफ द एवी वाल्व, मतलब जब आपके एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, मतलब जब आपका ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व बंद होते हैं, तो बंद होने के साथ साथ एक साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसे फर्स्ट हार्ट साउंड या फिर जिसे लब के नाम से जाना जाता है। माय डियर फ्रेंड्स, तो बात अपनी आई कि भैया आपके कॉन्ट्रैक्शन के कारण एट्रियम के अंदर एट्रियल सिस्टोल का इवेंट हो चुका है, उसी की वजह से वेंट्रिकल्स फुली फिल हो चुके हैं। अब बात ये आई कि जब आपके वेंट्रिकल्स फुली फिल हो चुके हैं तो ब्लड नीचे की तरफ जाएगा। तो नीचे आपके हैं सेमिलुनार वाल्व, और सेमिलुनार वाल्व आपके राइट साइड में पल्मोनरी आर्टरी से आर्टिकुलेट हैं, जुड़े हुए हैं, और आपके लेफ्ट साइड के अंदर आउटा से जुड़े हुए हैं। मतलब अब ब्लड आपका लेफ्ट वेंट्रिकल से आउटा में जाएगा, अब ब्लड राइट वेंट्रिकल से आपका लंग्स के अंदर जाएगा पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। इसका मतलब जब ब्लड आपका वेंट्रिकल से आउटा में और राइट वेंट्रिकल से लंग्स या फिर पल्मोनरी आर्टरीज के अंदर चला जाएगा तो वापस तुरंत आपके सेमिलुनार वाल्व भी क्लोज हो जाएंगे, और क्लोजर ऑफ द सेमिलुनार वाल्व आपका सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा। कब होगा, जब सेमिलुनार वाल्व, देखो सेमिलुनार वाल्व जब आपके क्लोज होंगे तो आपका सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा, जिसे डब के नाम से जाना जाता है। माय डियर फ्रेंड्स, हमेशा याद रखना, आपका दिल धक धक नहीं करता है, आपका दिल लब डब करता है। हमेशा याद रखना, अगर नॉर्मली बात करना चाहूं तो ये प्यारी सी बातें हैं कि आपका दिल धक धक धड़कनों की तरह नहीं करता है, धड़कनें यूं ही चलती रहेंगी, क्या होगा जमाने का। तो बात ये है कि यहाँ पर लब और डब की आवाजें आती हैं, ना कि धक और धक की। देखो यहां तक अपनी बात हो चुकी कि एट्रियल सिस्टोल हो चुका था, वेंट्रिकल्स में ब्लड फिल हो चुका था। अब बात ये आ रही कि भैया अब जब आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तब क्या बताया कि आपका ब्लड आपके सेमिलुनार वाल्व के थ्रू आर्टरी और आपके पल्मोनरी आर्टरी में जाएंगे। मतलब ये जो ब्लड आपका पल्मोनरी आर्टरी और आपके आर्टरी में गया है वो गया है आपके कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकल्स की वजह से। मतलब सेकंड बात आ गई कि अब आपके वेंट्रिकल्स क्या हो चुके हैं, अब आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं। इसका मतलब क्या आया कि अब आपके वेंट्रिकुलर
सिस्टोल का इवेंट हो चुका है, जिसे मैंने नाम दिया सेकंड इवेंट ऑफ द कार्डियक साइकिल। तो माय डियर फ्रेंड्स, जब आपका सेकंड इवेंट ऑफ द कार्डियक साइकिल होता है तो वो कब होता है, जब आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर जाएंगे और ब्लड नीचे की तरफ आउटा और एक साइड के अंदर पल्मोनरी आर्टरी में निकल जाएगा, तो उसे मैंने नाम दिया आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल। मैं एक और बात बता देता हूं कि आपके एट्रियल सिस्टोल के अंदर 0.1 सेकंड का पीरियड लगता है, टाइम लगता है, ड्यूरेशन लगता है। वहीं अगर मैं आपके वेंट्रिकल्स के सिस्टोल की बात करता हूं, कॉन्ट्रैक्शन की बात करता हूं, तो वहां पर 0.3 सेकंड का पीरियड लगता है, 3 सेकंड का टाइम लगता है। बात यहां पर कंप्लीट। इसी के साथ साथ अपना नंबर से थर्ड आ गया कि भैया अब आपके एट्रियम ने भी कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, भैया अब आपके वेंट्रिकल्स ने भी कॉन्ट्रैक्ट कर दिया। इसका मतलब अब आपके रिलैक्स होने का वक्त आ चुका है, बहुत काम कर लिया, अब थोड़ा रिलैक्स करेंगे। मतलब अब आपके वेंट्रिकल्स, अब आपके एट्रियम दोनों क्या करेंगे, दोनों रिलैक्स करेंगे। मतलब जब आपके एट्रियम प्लस वेंट्रिकल दोनों क्या करेंगे, रिलैक्स करेंगे, तो मैं इसे नाम दे सकता हूं कि जॉइंट डायस्टोल। जॉइंट डायस्टोल का मतलब होता है कि भैया दोनों एट्रियम और वेंट्रिकल, जॉइंट का मतलब बताया था दो चीजें या दो से अधिक चीजें। मतलब आपका जॉइंट डायस्टोल मतलब एट्रियम और वेंट्रिकल अब क्या करेंगे, वेंट्रिकल और एट्रियम अब दोनों आपके रिलैक्स करेंगे और वापस वही प्रोसेसेस हो जाएगी, वापस सुपीरियर वेना कावा के थ्रू ब्लड आएगा, इंफीरियर वेना कावा के थ्रू ब्लड आएगा। ये सारी प्रोसेस एक साइक्लिक मैनर के अंदर चलती रहती है, जिसे मैंने क्या नाम दिया, जिसे मैंने नाम दिया भैया आपकी कार्डियक साइकिल। इसका मतलब क्या हुआ कि जॉइंट डायस्टोल 0.4 सेकंड के लिए होता है, मतलब 0.1 सेकंड का एट्रियम सिस्टोल, एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, 0.3 सेकंड के लिए आपका क्या करेगा, आपका वेंट्रिकल सिस्टोल करेगा, मतलब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। उसके अलावा आपके जॉइंट डायस्टोल का पीरियड होता है 0.4 सेकंड। इसलिए दोस्तों मैं कह सकता हूं कि आपके कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन, आपके कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन 0.8 सेकंड का, मतलब 0.8 सेकंड का पीरियड लगता है आपके एक बीट के अंदर। मतलब आपके 72 बीट की बात करता हूं पर मिनट की, मतलब अगर मान के चलो मैं ये बताऊं कि 72 बार, लगभग 72 बार, अप्रोक्स 72 बार आपका दिल धड़कता है, तो एक धड़कन के अंदर, एक लब और डब के अंदर, एक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के अंदर, एक सिस्टोल और डायस्टोल के अंदर, एक कार्डियक साइकिल के अंदर आपका 0.8 सेकंड का टाइम लगता है दोस्तों। मतलब आपकी कार्डियक साइकिल की बात करूं तो आपकी टोटल एक हार्ट बीट आपकी 0.8 सेकंड का समय लेती है दोस्तों। तो यह है आपकी कार्डियक साइकिल। अब इस कार्डियक साइकिल के अलावा अपन पढ़ते हैं थोड़ा बहुत आप इसकी टर्मिनोलॉजी, जिसमें मैं स्ट्रोक वॉल्यूम बताऊंगा, जिसमें एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बताऊंगा, जिसमें एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बताऊंगा। अपन कार्डियक साइकिल पढ़ चुके हैं। इसके बाद में अपन स्टार्ट करते हैं कि कार्डियक साइकिल का जो इवेंट होता है उसके बारे में कोई टर्मिनोलॉजी है, उसके बारे में देख लेते हैं। देखिए नंबर 1 है आपका एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। देखो मैं यहीं से क्लियर कर देता हूं आपका कि एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम होता क्या है। मैंने क्या बताया कि आपके हार्ट के 4 चैम्बर हैं। कौन सा, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। देखो बात मैंने क्या बताई कि नाम से क्लियर कर देंगे एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। एंड मतलब क्या होता है, एंड का मतलब होता है समाप्त होना या फिर अंत होना, समाप्त होना। डायस्टोलिक का मतलब क्या होता है, डायस्टोलिक का मतलब रिलैक्सेशन, मतलब जब रिलैक्स पीरियड की समाप्ति होगी उसे क्या नाम दिया, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। मैं ये सारी की सारी बातें आपके वेंट्रिकल्स के ऊपर करूंगा। आपके वेंट्रिकल्स की बात करेंगे कि वेंट्रिकल्स जब रिलैक्स करके समाप्त हो जाते हैं, मतलब आपका वेंट्रिकल्स के रिलैक्सेशन कंप्लीट हो जाएगा, मतलब कि एंड रिलैक्सेशन पीरियड ऑन द वेंट्रिकल्स। तब की मैंने क्या बात की, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम किसे कहते हैं कि मान के चलिए ये आपके वेंट्रिकल्स हैं, जब आपके वेंट्रिकल्स से ब्लड आपके आउटा के अंदर और आपकी पल्मोनरी आर्टरी में चला जाएगा, उसके बाद के अंदर आपके वेंट्रिकल्स के अंदर
आपका कितना ब्लड रहता है? तो याद रखना आपके वेंट्रिकल्स के अंदर 120 ml के आसपास अप्रोक्स आपका ब्लड बच जाएगा, जिसे मैंने क्या नाम दिया? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। मतलब वो वॉल्यूम ऑफ द ब्लड जो आपके वेंट्रिकल्स में रिलैक्स होने के बाद में बच जाता है, उसे क्या नाम दिया? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। ठीक है, तो आपका अमाउंट कितना बचा? अमाउंट बचा 120 ml। याद रखना हमेशा 120 ml। ठीक है, अगर मैं बात करता हूं एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम की, एंड सिस्टोलिक का मतलब क्या होता है? सिस्टोलिक का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन की बात हो रही है अपनी, कॉन्ट्रैक्शन की बात हो रही है अपनी। मतलब आपके वेंट्रिकल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तब आपके वेंट्रिकल्स की बातें होंगी इसमें। इसका मतलब क्या हुआ? हमेशा याद रखना अभी आपके वेंट्रिकल्स के अंदर 120 ml के आसपास ब्लड बचा हुआ है। अगर मैं बात करता हूं कि जब आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तब आपका यहां से 50 ml ब्लड बाहर निकल जाएगा। किसके द्वारा? आपके आओर्टा और आपके पल्मोनरी आर्टरीज के द्वारा। मतलब आपका 120 ml ब्लड आपके वेंट्रिकल्स में फिल था, जिसमें से 50 ml ब्लड और निकल गया आपके वेंट्रिकल्स से। इसे मैंने क्या नाम दिया? इसे मैंने नाम दिया स्ट्रोक वॉल्यूम। मतलब याद रखना आपके ईच हार्ट बीट के अंदर, मतलब बात कर रहा हूं ईच हार्ट बीट के अंदर, हमेशा वर्ड याद रखना, मैं यहां पे पर मिनट की बात नहीं कर रहा हूं, पर बीट की बात कर रहा हूं। अगर पर बीट के अंदर आपका 120 में से कितना ml निकल रहा है? यहां पर 50 ml ब्लड आपका 120 में से पर बीट के हिसाब से बाहर निकलता है। मतलब आओर्टा के अंदर और पल्मोनरी आर्टरीज के द्वारा बाहर निकल जाता है। मतलब मैंने बात की आपकी पर बीट की, मतलब एक कॉन्ट्रैक्शन और एक रिलैक्सेशन की बात कर रहा हूं, मतलब एक कार्डियक साइकिल की बात कर रहा हूं। इसका मतलब ये हुआ कि एक सिंगल कार्डियक साइकिल के अंदर आपके वेंट्रिकल्स में जो 120 ml ब्लड था उसमें से आपका 50 ml ब्लड बाहर निकल जाता है, और जो अमाउंट आपका यहां पर वेंट्रिकल्स में बचेगा उसे मैंने क्या नाम दिया? उसे मैंने नाम दिया एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तो बचा कितना? आपका 70 ml ऑफ ब्लड आपके वेंट्रिकल्स में बसता है, उसे अपन ने क्या नाम दिया? एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। मतलब कॉन्ट्रैक्शन के बाद के अंदर आपके वेंट्रिकल्स में जो ब्लड बसता है उसे एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम के नाम से जाना जाता है। और हमेशा याद रखना आपका एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम होता है 70 ml। उसके बाद में नंबर 3 पे आता हूं मैं। यहां पर बात आई है कार्डियक आउटपुट की। तो एक फॉर्मूला है कि कार्डियक आउटपुट को नाम देते हैं अपन स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू आपकी हार्ट बीट। मतलब अगर मैं आपकी हार्ट बीट से स्ट्रोक वॉल्यूम को गुना कर देता हूं, मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो जो आपका अमाउंट आता है वो अमाउंट क्या होगा? वो आएगा आपका कार्डियक आउटपुट। देखो मैंने क्या बताया कि आपका स्ट्रोक वॉल्यूम मतलब आपके वेंट्रिकल से पर बीट के हिसाब से जो ब्लड बाहर निकलता है वो कितना हुआ? वो हुआ आपका 50 ml ब्लड। और आपको मैंने बताया था कि आपका हार्ट 1 मिनट के अंदर कितनी बार बीट करता है? तो अप्रोक्स 72 बीट पर मिनट आपका हार्ट बीटिंग करता है, मतलब कॉन्ट्रैक्शन करता है, रिलैक्सेशन करता है। इसका मतलब अगर मैं आपके स्ट्रोक वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करता हूं आपके हार्ट बीट से पर मिनट के बेसिस पर, तो आपका जो अमाउंट निकल के आता है वो अमाउंट क्या होता है? वो अमाउंट होता है आपका कार्डियक आउटपुट। इसका मतलब अगर ml में देखा जाए तो 5040 के आसपास ml, अप्रोक्स ml आपका ब्लड निकल के आएगा। मतलब 5 लीटर के आसपास अप्रोक्स आपका कार्डियक आउटपुट होता है। अगर मैं डेफिनेशन की बात करता हूं तो देखो जैसे मैंने बताया वेंट्रिकल से जो ब्लड पर बीट के हिसाब से बाहर निकलता है उसे स्ट्रोक वॉल्यूम का नाम दिया। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि आपके वेंट्रिकल्स से, आपके वेंट्रिकल्स की बात करूंगा मैं कि आपके वेंट्रिकल्स से जो पर मिनट के अंदर ब्लड बाहर निकलेगा उसे मैं क्या नाम दूंगा? उसे मैं नाम दूंगा आपका कार्डियक आउटपुट। मतलब आपके वेंट्रिकल से पर मिनट में जो ब्लड एक्सपेट होता है, बाहर निकलता है और आपके आओर्टा के थ्रू, आपके पल्मोनरी आर्टरीज के थ्रू बाहर निकल जाता है, उसे मैंने क्या नाम दिया? आपका कार्डियक आउटपुट, जो कि कितना होता है? 5 लीटर के अप्रोक्स होता है।
देखो मैं दोबारा बता देता हूं, मैंने आपको बताया कि एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब क्या होता है। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब होता है कि भैया आपके वेंट्रिकल्स जब रिलैक्स करेंगे उसके बाद में जो अमाउंट आपके ब्लड में, आपके हार्ट में बसता है, वेंट्रिकल्स में बसता है, उसे मैंने क्या नाम दिया, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, और वो अमाउंट होता है आपका 120 ml। उसके अलावा जब आपके वेंट्रिकल्स से ब्लड बाहर निकलेगा, पर बीट के बेसिस की बात करूंगा, उसे नाम दिया मैंने स्ट्रोक वॉल्यूम, जो कि होता है कितना, 50 ml। जब आपके 120 ml पहले आपका फिल था वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड, और स्ट्रोक वॉल्यूम के हिसाब से 50 ml बाहर निकल चुका है, तो अब आपके वेंट्रिकल्स की रिलैक्सेशन कंडीशन के बाद में अगर मैं कॉन्ट्रैक्शन कंडीशन की बात करता हूं तो 70 ml ब्लड बचता है, जिसे नाम दिया आपका एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तीसरी बात, अगर मैं कार्डियक आउटपुट की बात करता हूं तो यहां पर मैं ये बताऊंगा कि आपके वेंट्रिकल से पर मिनट के अंदर जो आउटपुट होता है आपके हार्ट, आपके ब्लड का, उसे मैंने क्या नाम दिया, कार्डियक आउटपुट नाम दिया, जिसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है दोस्तों। जिसे मैंने बोला कि कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला ये है कि अगर मैं स्ट्रोक वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करता हूं आपके हार्ट बीट से, तो आपका कार्डियक आउटपुट निकल कर आता है, जिसका लास्ट में अपने को पता चला कि आपका टोटल कार्डियक आउटपुट जो होता है वो होता है आपका 5 लीटर। आपका 5 लीटर कार्डियक आउटपुट होता है दोस्तों। तो हमेशा याद रखना कि भैया कार्डियक आउटपुट का मतलब होता है पर मिनट के अंदर वेंट्रिकल से निकलने वाला ब्लड, जो कि आपका 5 लीटर होता है दोस्तों। तो इसके साथ एक नई टॉपिक स्टार्ट करते हैं, हार्ट साउंड। ये सेम रिलेटेड है, आपके कार्डियक साइकिल से रिलेट करता है, या ब्लड फ्लो ऑफ द हार्ट का भी रिलेट करेगा, कंडक्शन से रिलेट करेगा। देखो हार्ट साउंड नाम से क्लियर है, हार्ट के अंदर कोई ना कोई साउंड की बात हो रही है, हार्ट साउंड की बात हो रही है। देखो अगर मैं हार्ट साउंड की बात करता हूं, पहली बात तो ये, आपके जो हार्ट होता है उसके जब वाल्व क्लोज होते हैं तब आपका हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। देखो मान के चलो मैं बात कर रहा हूं आपके हार्ट साउंड की, मतलब हार्ट की बात कर रहा हूं। हार्ट में मैंने बताया आपका ये राइट एट्रियम था, ये आपका राइट वेंट्रिकल था, ये आपका लेफ्ट एट्रियम था, ये आपका लेफ्ट वेंट्रिकल था। देखो जब आपका लेफ्ट एट्रियम से ब्लड और लेफ्ट एट्रियम से ब्लड और आपका राइट एट्रियम से ब्लड नीचे की तरफ फ्लो करता है, मतलब जब आपका ब्लड दोनों एट्रियम से नीचे की तरफ वेंट्रिकल्स में आएगा, तब किसके थ्रू आता है, वो आता है हमेशा एबी वाल्व के थ्रू। दोनों साइड में वाल्व होंगे, कौन से वाल्व होंगे, एबी वाल्व। एबी वाल्व के थ्रू आपका दोनों एट्रियम से ब्लड नीचे की तरफ आता है, मतलब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व के थ्रू नीचे ब्लड आएगा। जब ये ब्लड आपका वेंट्रिकल्स के अंदर फिल हो जाता है, उसके बाद में क्या होता है कि आपका यहां पर क्या था कि आपका एट्रियम ने कॉन्ट्रैक्ट किया और आपका ब्लड वेंट्रिकल्स के अंदर फिल हो चुका है। मतलब जब आपका वेंट्रिकल्स फुली फिल हो जाएंगे आपके ब्लड से, तब आपके वापस ब्लड ऊपर ना चला जाए, इस वजह से जो आपके एवी वाल्व हैं, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व है, जिसे मैंने नाम दिया ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व, ये दोनों वाल्व तुरंत इमीडिएटली बंद हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे, और क्लोज होने की वजह से एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसे हार्ट साउंड फर्स्ट के नाम से जाना जाता है, मतलब फर्स्ट हार्ट साउंड के नाम से जाना जाता है। देखो बात क्या बोल रहा हूं कि आपका एवी वाल्व जब क्लोज होगा तब ये हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। मतलब अगर मैं रीजन की बात करता हूं तो आप बता सकते हो क्लोजर ऑफ द एवी वाल्व, मतलब जब आपके एवी वाल्व क्लोज होंगे तब आपकी हार्ट साउंड फर्स्ट प्रोड्यूस होगी, और इसके अंदर एक साउंड निकलती है जिसे लब के नाम से जाना जाता है। याद रखना कि आपके जब एवी वाल्व क्लोज होंगे तब एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, तो उसका नाम क्या दिया मैंने, लब नाम दिया। अब मैं क्या बता रहा हूं कि जब आपके राइट वेंट्रिकल से ब्लड आपकी पल्मोनरी आर्टरी और आपका लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड आउटा के अंदर जाता है, तो वो किसके थ्रू जाएगा, वो जाएगा एक वाल्व के थ्रू, जिसे क्या नाम दिया, जिसे मैंने नाम दिया आपका सेमी लूनार वाल्व। मैंने क्या नाम दिया, उसका नाम दिया मैंने सेमी लूनार वाल्व। आपके दोनों साइड के अंदर सेमी लूनार वाल्व पाए जाते हैं। तो बात यह है कि जब आपका कंप्लीटली वेंट्रिकल से ब्लड आउटा और पल्मोनरी आर्टरी में चला जाएगा, देखो बात यह है
कभी भी आपके वेंट्रिकल्स कंप्लीटली खाली नहीं होंगे। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि जब आपका ब्लड वेंट्रिकल्स से आरोटा और आपके पल्मोनरी आर्टरी में चला जाएगा तब क्या होगा, तब आपका सेमिलुनार वाल्व जो है वो तुरंत ही इमीडिएटली क्लोज हो जाएगा। तब वापस एक हर्ट साउंड निकलेगी जिसे मैंने क्या नाम दिया, जिसे मैंने नाम दिया सेकंड हर्ट साउंड। मतलब जब आपके सेमिलुनार वाल्व क्लोज होते हैं, बंद होते हैं, तब एक हर्ट साउंड निकलती है, एक साउंड प्रोड्यूस होती है, जिस साउंड का नाम क्या दिया मैंने, जिस साउंड का नाम होता है डब। मतलब बात यह है कि आपका दिल, मैंने बताया था, धक धक नहीं करता, आपका दिल करता है लब और डब। मतलब जब एबी वाल्व क्लोज होंगे तो एक आवाज निकलेगी जिसे लब के नाम से, हर्ट साउंड फर्स्ट के नाम से, S1 के नाम से जाना जाता है। अगर मैं बात करता हूं आपके सेमिलुनार वाल्व मतलब आयोटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व बंद होंगे तब आपके वापस एक हर्ट साउंड निकलेगी, एक साउंड प्रोड्यूस होगी। अब बात यह है कि जो ये साउंड प्रोड्यूस होगी उसे डब के नाम से जाना जाता है। मैंने क्या बात किया, अगर मैं बात करता हूं आपके हर्ट साउंड की तो आपकी फर्स्ट नंबर की जो हर्ट साउंड है, मतलब आपकी जो नंबर 1 की हर्ट साउंड है उसको तो क्या नाम दिया, उसको नाम दिया मैंने लब। अगर मैं बात करता हूं आपके सेकंड हर्ट साउंड की, मतलब सेकंड हर्ट साउंड की अगर मैं बात करता हूं तो उसकी जो वॉइस निकलेगी, साउंड निकलेगी, उसे क्या नाम दिया, उसे मैंने नाम दिया डब। लेकिन अगर मैं बात करता हूं, मैंने क्या बताया, आपके हर्ट के अंदर 4 प्रकार की हर्ट साउंड निकलती है, लेकिन जो 2 हर्ट साउंड है उसको आप स्टेथोस्कोप से सुन सकते हो, लेकिन आपकी जो थर्ड हर्ट साउंड होती है उसे अपन स्टेथोस्कोप से सुनाई नहीं दे सकते, उसे माइक्रोफोन से सुनाई देते हैं। मतलब अपन जो हर्ट साउंड 1 होती है और सेकंड होती है, मतलब जो लब और डब की आवाजें आती हैं उन्हें स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं, लेकिन थर्ड हर्ट साउंड को स्टेथोस्कोप से सुन नहीं सकते, उसे माइक्रोफोन से सुना जाता है। अगर मैं बात करता हूं आपके हर्ट साउंड नंबर 4 की, तो आपकी 4th हर्ट साउंड को किसी भी चीज से सुनाई नहीं दे सकते। मतलब आपकी 4th हर्ट साउंड एक एक्स्ट्रा साउंड है, उसे अपन सुन नहीं सकते, उसे अपन ईसीजी के थ्रू ग्राफ के अंदर सीन कर सकते हैं। मतलब एक ग्राफ के रूप में ईसीजी के अंदर सीन कर सकते हैं। इसे हर्ट साउंड 4th के नाम से जाना जाता है। तो हमेशा याद रखना कि आपके प्रत्येक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, आपकी प्रत्येक कार्डियक साइकिल, आपकी प्रत्येक बीट के दौरान एक हर्ट साउंड प्रोड्यूस होती है, एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसे हर्ट साउंड के नाम से जाना जाता है। अगर मैं बात करता हूं नंबर 1 हर्ट साउंड की, जिसे मैंने नाम दिया लब, तो लब एवी वाल्व के क्लोज होने की वजह से होता है, डब आपके सेमिलुनार वाल्व के क्लोज होने की वजह से होता है। थर्ड हर्ट साउंड को अपन सुन नहीं सकते, उसे माइक्रोफोन से सुनाई देते हैं। 4th की बात करता हूं, 4th ईसीजी में दिखाई देती है। तो हमेशा याद रखना है कि भैया जब हर्ट साउंड की बात आए तो हर्ट साउंड का मतलब होता है प्रत्येक कार्डियक साइकिल, प्रत्येक कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन और प्रत्येक बीट के दौरान जो हर्ट में साउंड प्रोड्यूस होती है उसे हर्ट साउंड के नाम से जाना जाता है। इसी के साथ आज की क्लास को विराम देते हैं। मिलते हैं बहुत जल्द नए वीडियो के साथ। आपको अगर मेरा चैनल, मेरे वीडियोज अच्छे लगते हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए राधे राधे।